سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: واتبع سبيل من أناب إلي. قابل احترام فضيلة الشيخ مختار أحمد مدني حفظه الله، دیگر موقر اہل علم، میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں، پچھلے تین دنوں میں لیس من منہج سلف، یہ منہج سلف میں سے نہیں، اس عنوان کے تحت کئی باتیں ایسی ہم نے دیکھیں جو منہج سلف سے انحراف اور منہج سلف سے ہٹی ہوئی چیزیں ہیں. ان چیزوں کا جاننا اس لیے ضروری ہے کہ موجودہ دور خاص طور سے علمی انحراف کا دور ہے. دعوت کی وسائل، اشاعت دین کی وسائل بڑھ گئے ہیں، لیکن ان وسائل کے بڑھنے سے ایک دوسرا نقصان یہ بھی ہوا ہے کہ اہل باطل کو اپنے افکار پھیلانے کے لیے موقع مل گیا ہے. ایک آدمی اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنی بات، گمراہی کی بات، پوری دنیا میں ویسے ہی پھیلا سکتا ہے جیسے ایک انسان حق بات کو پھیلا سکتا ہے. چونکہ لوگوں میں تمیز نہیں ہوتی ہے، لہذا ہر پہنچی ہوئی بات کو وہ سنتے اور دیکھتے ہیں، اور فرق کرنے کے لیے ان کے پاس استعداد، صلاحیت، علم نہیں ہوتا، کوئی پیمانہ نہیں ہوتا ہے. اس لیے جو بات دل پہ اثر کرتی ہے اس کو حق مان لیتے ہیں، اور یہیں سے ان کی گمراہی شروع ہوتی ہے. انسان عموماً جذباتی ہوتا ہے، اور ایسی بات جو اس کے جذبات کو متاثر کرتی ہے وہ اسے پسند آ جاتی ہے. اس کا صحیح ہونا، غلط ہونا اگر وہ چیک نہیں کر پائے، اس کی تحقیق نہیں کر پائے، تو ایسا انسان گمراہی کے راستے پر نکل جاتا ہے. لہذا ان دروس کا مقصد یہ ہے، اور اس عنوان کو لینے کا مقصد یہ ہے کہ ایک میزان اور کچھ اصول ہر شخص کے سامنے ہوں، جس سے وہ پہنچی ہوئی بات اور پہنچانے والے کے تعلق سے، بولنے والے کے تعلق سے فیصلہ کر پائے کہ یہ بات اور یہ شخص سلف کے منہج سے ہٹا ہوا ہے یا یہ سلف کے منہج پر. اگر یہ مرحلہ پار ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ہی ایک انسان کسی کی بات کو قبول کرے گا، لیکن اگر یہ پیمانہ انسان کے پاس نہ ہو، یہ باتیں، یہ اصول انسان کے پاس نہ ہو، بہت ممکن ہے وہ کسی کی باتیں سنتے سنتے اس سے اتنا متاثر ہو جائے کہ پھر اہل حق کی ایک جماعت بھی اگر اس کو روکنے کی کوشش کریں تو بجائے اس غلط کو غلط ماننے کے وہ صحیح کو غلط بنا دیں، اور ایسا دیکھنے میں عموماً آ رہا ہے کہ بعض لوگ کسی ایک آدمی کی بات کو یا 10 آدمیوں کی باتوں کو سنتے ہیں اور اس سے متاثر ہو جاتے ہیں. کچھ وقت کے بعد کسی کے سامنے وہ بات کو پیش کرتے ہیں کہ میں فلاں کو سنتا ہوں، دیکھتا ہوں، ان کے دروس، ان کے آڈیوز یا ویڈیوز میں پابندی سے سنتا ہوں اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اگر وہ عالم کہہ دے کہ یہ صحیح نہیں ہے، یہ آدمی غلط ہے، تو اپنے تجربے کو عالم کے تجربے اور اس کے قول پر ترجیح دیتے ہوئے اس عالم سے ملنا چھوڑ دیتا ہے. کیونکہ جو چیز پسند آ جاتی ہے اس پر تنقید بھی سننا آدمی پسند نہیں کرتا،
और एक बहुत बड़ा फितना है, व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब और इस तरह की दीगर जो ज़राए हैं, वेबसाइट्स वगैरह हैं, इन तक पहुंचकर एक अच्छा इंसान भी गुमराह हो सकता है। दुनिया में एक इंसान को महफूज रहने के लिए सिर्फ इखलास और दीनी जज्बा काफ़ी नहीं है, इसके साथ साथ उसके लिए बसीरत भी ज़रूरी है। दीन का इल्म सतही ही नहीं बल्कि गहरा इल्म ज़रूरी है। जहां वो अहले हक को पहचानता हो, वहीं उसके पास ऐसा पैमाना हो जिससे वो अहले बातिल को पहचान ले। इसीलिए हुदैफा रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खैर के बारे में पूछते थे और मैं शर के बारे में आपसे पूछता था, मखाफत अन युद्रिकनी, इस खौफ से कि कहीं मैं शर में वाक़े ना हो जाऊँ, कहीं शर मुझको अपनी लपेट में न ले ले। तो एक इंसान को इस दौर में ख़ास तौर से, और ख़ास हुदैफा रदी अल्लाह तआला की हदीस फितनों के दौर के ताल्लुक से आप जानते ही हैं कि आपने पूछा और तफसील से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था, जिसमें था दुआतुन अला अबवाब जहन्नम, बाज ऐसे दाई होंगे जो जहन्नम के दरवाज़े पर खड़े होंगे और उन दरवाज़ों से लोगों को दावत देंगे और लोग उनकी बात मानेंगे, उस दरवाज़े से दाखिल होकर जहन्नम में पहुंच जाएंगे। लिहाजा इंसान को इस बात का अहतमाम करना चाहिए कि वो हक और बातिल में फ़र्क करने के ताल्लुक से कुछ उसूल हमेशा अपने पास रखे, लेकिन ये उसूल उसके अपने बनाए हुए ना हो। हर आदमी के अपने उसूल होते हैं, कभी वो तजर्बे से आते हैं, कभी इत्तिफाकी तौर पर किसी एक ही तजर्बे के नतीजे में वो बना लेता है, ये उसूल नहीं। वो उसूल जो सदियों से परखे गए हैं, एक के बाद एक सलफ के बाद उनकी खलफ, जो उसको देखते आए हैं, उन पर चलते आए हैं और इसकी बुनियाद पर हक आज तक हम तक पहुंचा है। तो उन लोगों ने जिस रास्ते को अपनाया, जिन उसूलों को अपने सामने रखा, उन्हीं उसूलों को लेकर हमको चलना है, नया कुछ नहीं लाना है। दुनिया के मामलात में नया अच्छा होता है, तरक्की होता है, दीन के मामलात में नया बुरा होता है, इसलिए कि दुनिया के मामलात में तरक्की होती है, पिछला नाकिस होता है, अगला कामिल होता है, कई मरतबा उमूमन बेहतरी उसमें आती है, इसलिए कि नक्स सामने आता है, इस्लाह होती जाती है। दीन में कोई नक्स सामने आने वाला नहीं, इसलिए कि दीन अव्वल दिन से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो दिया गया वो बेहतरीन दीन है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी ही में उस दीन को कामिल कर दिया। अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, यही हमारा पैमाना है। लेकिन इस दीन को समझने के लिए सलफ़ के उसूल ज़रूरी हैं, सलफ़ का मनहज, सलफ़ का फ़हम ज़रूरी है, इसलिए कि ये फ़हम ही है जहाँ से सारी खुराफात आती हैं। एक है मतन और दूसरे है फ़हम। मतन में तो कोई तगैर और तबदल होने वाला नहीं, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने ही इस ज़िक्र को नाजिल किया है, नसीहत को, और हम ही इसके मुहाफिज हैं। अल्लाह ने क़ुरान की हिफाजत का ज़िम्मा लिया है और तकाजे के तौर पर सुन्नत की भी हिफाजत का ज़िम्मा लिया है यकीनन, और मुहद्दिसीन को अल्लाह ने तौफीक दी, सहाबा से लेकर हमेशा हर दौर में ऐसे लोग रहे जिन्होंने हक़ की तरवीज और उसकी हिफाजत का अहतमाम किया। लेकिन हर दौर में गुमराह फ़िरक़े पैदा हुए, वो कैसे आए? उन्होंने उसी महफूज हक को बदला, वो मतन को बदल ना पाए, तशरीह के रास्ते से उन्होंने उस हक में मिलावट की। तशरीह के रास्ते से उन्होंने उस हक को बताया कि ये ऐसा नहीं है, अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नाजिल नहीं होता है, अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को अपने दोनों हाथों से नहीं बनाया, अपनी कुदरत से बनाया। फलां चीज़ का ये मतलब नहीं है, ये मतलब है। तो उन्होंने क़ुरान और सुन्नत में जो महफूज मतन है, उस महफूज मतन की तहरीफ़ मानवी की, वो लफ्ज़ी तहरीफ नहीं कर पाए तो उन्होंने मानवी तहरीफ की। लिहाजा इस मानवी तहरीफ का नतीजा है कि इतने सारे फ़िरक़े पैदा हुए हैं।
लिहाजा गुमराही का दरवाज़ा मानी के रास्ते से मुमकिन है। यहूद ने सराहतन किताब में तब्दीली की, फ़वैलु लिल्लज़ीन यक्तुबून अल-किताब बिअयदीहिम सुम्मा यकूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाह, बर्बादी उन लोगों के लिए जो अपनी हाथों से किताब लिख देते हैं और कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से है। उन्होंने किताब के मतन ही को बदल दिया। युहर्रिफून अल-कलिम अन मवाज़िही, कलिमात को अपने मौके से बदल देते हैं, मवादे से बदल देते हैं। तहरीफ मानवी भी की, तहरीफ लफ्जी भी की। इस उम्मत में तहरीफ लफ्जी का इम्कान नहीं के बराबर है और उसके लिए बका नहीं है। अगर कोई कर भी दे, कुरान में अपनी तरफ से लिख दे नुस्खा कोई गलत, पकड़ने वाले उसके लिए मौजूद है और अल्लाह का एक हिफाजती निज़ाम है कि गलती पकड़ी जाएगी, उसके लिए सबात और बका नहीं है। लेकिन मानवी तहरीफ का दरवाज़ा सब के लिए खुला हुआ है, इसीलिए इस फहम के लिए हम अपने दीन को पेश न करें अहले बातिल के लिए कि उनके मफाहीम को हम कबूल करके गुमराह हो जाएं। यही वो दरवाज़ा है जहाँ से गुमराही आएगी। लिहाजा जो दावत सलफ़ी दावत है, अहले हदीस की दावत है, वो यही दावत है कि अगरचे कुरान सुन्नत का मतन हमको लेना है, इसकी पैरवी करना है, लेकिन पिछले ज़मानों में जो गुमराही आई वो गुमराही गलत फहम की वजह से आई। हम अपना फहम आज उसी तरह से आज़ादाना तौर पर इस्तेमाल करें, मुमकिन है कि जिस गुमराही में वो मुब्तला हुए हम भी हो जाएं। लिहाजा अहले हक हमसे पहले गुजरे हैं, जो दुनिया से ज़िंदगी हक के साथ गुजार के चले गए, जिनका खात्मा खैर के साथ हुआ, उम्मत ने उनके एतमाद को कबूल किया, उनको काबिल एतमाद करार दिया। इसलिए कि असल मामला खात्मे का होता है। आज किसी आदमी के पीछे आदमी चल रहा है, एक दिन वो सही चल रहा है, अगले दिन वो गुमराह हो सकता है। तो जो जिंदा है वो फितनों में है, लेकिन जो वफात पा चुका है वो पार हो गया। अब उसके बारे में बोला जा सकता है कि ये खैर पर है या शर पर था। लिहाजा सलफ हमारे जो खैर के साथ दुनिया से चले गए, हिदायत के रास्ते पर चलते रहे, उनके मफाहीम को लेना हमारे लिए हिफाजत है, उनके फहम को लेना हमारे लिए हिफाजत है। ये दीन में एक तीसरी चीज़ नहीं है, किताब सुन्नत और एक तीसरी चीज़, इस एतबार से नहीं कि ये इजाफी है, ये उसी किताब सुन्नत को समझने के लिए है, उसका सही फहम हमको मिले। उसके लिए एक तरीक़ेकार है कि आदमी कैसे किताब व सुन्नत को कबूल करें और उस पर अमल करें। तो एक तरफ तो सही फहम हमारे पास हो, दूसरा वो गलत अफकार क्या हैं, वो गलत रास्ता कौन सा है उसको हम जानें, कहीं ऐसा ना हो कि गलती से हम शर को खैर समझ के उस पर चलने लगे। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया व अन्ना हादा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिउ वला तत्तबिउ सुबुल फतफर्रक बिकुम अन सबीलिह, ये मेरी सीधी राह है, तुम इसी की पैरवी करो और छोटी छोटी राहों में मत निकल जाना, वो तुम्हें अल्लाह की राह से दूर कर देंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सीधी लकीर खींची, दाएं बाएं कई लकीरें खींची, किसी में दो का लफ्ज़ है, किसी में अदद है, किसी में चार का है, किसी में बग़ैर गिनती के है। वो तहदीद के लिए नहीं है, बस ये बताना मकसूद है कि कई राहें हैं, इसीलिए सुबुल जमा है, कई राहें हैं। मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं सुबुल से मुराद क्या है, शुबहात और बिदात हैं, बिदातियों के अहले अहवा के रास्ते हैं और वो सारे रास्ते शैतान के हैं। तो अल्लाह ने जहाँ सिरात मुस्तकीम का जिक्र किया, वहीं गुमराही वाले रास्तों का भी जिक्र किया। अगर तौहीद का एहतमाम करना है तो शिर्क से भी बचना है, अगर सिरात मुस्तकीम पर चलना है तो गुमराही के रास्तों से भी बचना है। इसीलिए कहा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमको सिरात मुस्तकीम की हिदायत नसीब फरमा। सिरात अल्लज़ीन अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन, जहाँ सिरात मुस्तकीम में अल्लाह ने बताया उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया, उनका नहीं जो रास्ते से भटक गए, और उनका भी नहीं जिन पर तेरा गज़ब हुआ और उनका भी नहीं जो रास्ते से भटक गए। तो अल्लाह ने जहाँ अहले हक का रास्ता जिक्र किया, वहीं अहले बातिल का रास्ता भी जिक्र किया। इसीलिए खैर के साथ शर को जानना भी ज़रूरी है, और फबिद्दिहा ततबय्यनुल अशिया, जब आदमी अज़दाद को जानता है तभी
اس کے بالمقابل خیر کو پہچان پاتا ہے اپنے حقیقی معنوں میں. تو یہ جو تفریق ہے یہ تفریق ضروری ہے, خیر کا جاننا شر کا جاننا, دونوں میں فرق کو جاننا. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا, بڑا بابرکت ہے وہ اللہ جس نے اپنے بندے پر الفرقان نازل کیا تاکہ یہ فرقان یا یہ بندہ, ضمیر دونوں کی طرف ہو سکتی علماء نے کہا, تاکہ یہ رسول ڈرا دیں, تاکہ یہ فرقان قرآن لوگوں کو خبردار کر دے, سارے عالمین کے لیے یہ نذیر بن جائے. تو فرقان کیا ہے؟ حق اور باطل میں فرق کرنے والا. یہ صلاحیت اگر انسان کے پاس نہیں ہے تو انسان دنیا میں بھٹک سکتا ہے. خیر اور شر میں فرق کرنا یہ سب سے بڑی نعمت ہے جو انسان کو دنیا میں نصیب ہو سکتی ہے, اور یہ تقویٰ کا نتیجہ ہوتی ہے کہ آدمی پرہیزگاری والا راستہ چلے. ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا, اللہ نے فرمایا اگر تم پرہیزگاری کا راستہ اپناؤ گے, اللہ سے ڈر کے اللہ کی ممنوعات سے بچو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں فرقان نصیب کرے گا. لہٰذا ایک طرف علم اور دوسری طرف تقویٰ, یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں. اللہ رب العالمین ان چیزوں کے حصول کی اور ان پر دوام اور مداومت کی ہم کو توفیق عطا فرمائے. کل ہم نے جو آخری بات جو شروع کی تھی وہ مسئلہ نمبر 24 ہے, اہل بدعت کی تعظیم کرنا اور انہیں بڑھا کر پیش کرنا. اہل بدعت کی تعظیم کرنا لوگوں کے سامنے, اپنی کتابوں میں, اپنے خطابات میں, اور ان کو بڑھا کر پیش کرنا, ان کا تذکرہ اس طرح سے کرنا کہ لوگوں کے دلوں میں, عوام کے دلوں میں ان کی تعظیم پیدا ہو جائے, یہ سلف کا منہج نہیں ہے. شیخ محمد ابن عمر بازمول حفظہ اللہ کہتے ہیں لیس من منہج السلف تعظیم المبتدع و تفخیمہم, اہل بدعت کی تعظیم کرنا اور ان کو اونچا کر کے پیش کرنا, عظمت کے ساتھ پیش کرنا, بڑا بنا کے پیش کرنا, یہ سلف کا منہج نہیں ہے. ایسا کیوں؟ ایسا اس لیے کہ اگر اہل بدعت کا تذکرہ تعظیم کے ساتھ کیا جائے یا ان کا ایسے طور پر ان کا اکرام کیا جائے کہ لوگ دیکھیں کہ اہل حق کی نگاہ میں یہ بڑے ہیں, بہت ممکن ہے کہ عوام دھوکہ کھا کر ان کو بھی حق والا سمجھ کے ان کی باتیں ماننے لگے, ان کے پیچھے چلنے لگے. آپ دیکھیں بدعت اتنی بری چیز ہے کہ حدیث کے رد کرنے کے لیے ایک وجہ کسی راوی کا بدعت کا دائی ہونا بھی ہے. اگر کوئی راوی ایسا ہو کہ جو بدعت کا دائی ہے تو ایسے راوی کی حدیث بھی رد ہو جاتی ہے, اہل بدعت سے حدیث نہیں لی جاتی ہے, اہل سنت سے حدیث لی جاتی ہے. پھر بعض سلف نے, اہل علم نے جو اس معاملے کے ماہرین تھے اسماء و رجال کے یا جرح و تعدیل کے, کچھ شرطیں لگا کر گنجائش رکھی کہ بدعات کا دائی نہ ہو, وہ حدیث اس کی بدعات کی تأیید نہ کرتی ہو, اور اس میں صدق و امانت, صدق و عدالت پائی جاتی ہو. اتنی کڑی شرطیں لگا کر کہا پھر لے سکتے ہیں اسے. کوئی اگر بدعات میں مبتلا ہے اس کی حدیث نہیں لے سکتے ہیں, لے سکتے ہیں تو پھر کچھ شرطیں ہیں. ایک, وہ سچا ہو اور عدل ہو, اور اس کا حافظہ اچھا ہو, جو عام راویوں کے لیے بھی ضروری ہے. اس کے بعد وہ بدعت اس کی, یعنی وہ حدیث اس کی بدعت کی تائید والی نہ ہو, اور مزید یہ کہ وہ بدعت کا دائی نہ ہو, بڑھ چڑھ کے حصہ لیتا ہو اس بدعت کی ترویج میں. اگر ایسا ہے تو پھر اس کی حدیث نہیں لیں گے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بدعت کتنی بری چیز ہے کہ علماء نے ایسے لوگوں کو اور ان کی طرف سے آنے والی حدیثوں کو بھی رد کر دیا. آپ کہیں گے ایسا کیوں, حدیث صحیح بھی تو ہو سکتی ہے. ہاں, لیکن قاعدہ یہی ہے ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا, اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آتا ہے تو اس کی تحقیق کرو. معلومات کی تحقیق کرو کا مطلب یہ ہے کہ توقف کرو,
جب تک کہ اس کی تصدیق معتبر ذرائع سے نہ ہو وہ خبر مقبول نہیں ہوگی. اور فاسق اس سے بڑھ کے کیا ہو سکتا ہے کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹا ہوا ہو. کل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. تو اس کو کبیرہ گناہ قرار دیا گیا کیونکہ یہ جہنم میں لے جاتا ہے. تو اہل کبائر فاسق ہوتے ہیں. جو کبیرہ کا دائمی اہتمام کرتا ہو ایسا آدمی فاسق ہوتا ہے. ففسق عن امر ربه, وہ اپنے رب کے حکم سے باہر نکل بھاگا. فسق کفر بھی ہو سکتا ہے, اور فسق کفر کی بجائے صرف معصیت بھی ہو سکتا ہے, لیکن وہ کبیرہ گناہ ہے. تو اہل بدعت کی حدیث نہیں لی جائے گی. پھر ان کی تعظیم کرنا لوگوں کو ان کی طرف پھیر دیتا ہے اور ان سے وہ لوگ علم لیتے ہیں. تو یہ سلف کا منہج نہیں ہے کہ اہل بدعت کی تعظیم کی جائے, لیکن اس میں کچھ تفصیلات ہیں جن کو دیکھنا ضروری ہے. اہل بدعت سے تحذیر, ان سے ڈرانا, لوگوں کو خبردار کرنا, یہ ہمیشہ سے سلف کا طریقہ رہا ہے. اور اہل بدعت اس کو غیبت قرار دیتے رہے ہیں. محدثین نے جب حدیثوں کی تحقیق شروع کی, کیونکہ اہل بدعت بھی حدیث کے میدان میں کود پڑے, جھوٹ سچ سب حدیث میں ملانے لگے, اس وقت ضروری ہو گیا کہ امت کی خیرخواہی کے لیے محدثین اس میدان میں آئیں. پھر انہوں نے روات کو دیکھا پرکھا, اور ان میں سے ہر ایک کے اپنے مقام کے اعتبار سے اس پر حکم لگایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے زمانے میں افراد پر حکم لگاتے تھے, یہ اچھا ہے, یہ برا ہے, یہ اپنی قوم کا کتنا برا شخص ہے, عبداللہ ابن عمر یا عبداللہ ابن عمر کتنے اچھے نوجوان ہیں. تو آپ اس طرح سے اچھا اور برا کہتے تھے. اسی کی تعمیل میں اور اسی کی اتباع میں سلف نے بھی ایسا کیا, اور حدیث کے ناقلین کے بارے میں انہوں نے حکم لگایا. تو اہل بدعت نے کہنا شروع کیا, دیکھو یہ غیبت کر رہے ہیں مسلمانوں کی جبکہ حرام کام ہے. کیسے لوگ ہیں؟ غیبت والے لوگ ہیں. اس وقت محدثین نے کہا یہ غیبت نہیں, یہ نصیحت ہے. ایک آدمی جس سے امت کو نقصان ہے, اس کے عیب کو ظاہر نہ کرنا, لوگوں کو اس سے متنبہ نہیں کرنا, یہ امت کے ساتھ دھوکہ ہے. ایک آدمی اگر کھائی میں گر رہا ہے اور آدمی اس کی آزادی کی رعایت کر کے خاموش ہو, بھائی جہاں چاہے جائے, اس کی مرضی, میں کون ہوتا ہوں اس کی فریڈم میں رکاوٹ ڈالنے والا. اور ایک آدمی دوسرے کو بلا رہا ہے اور وہ قتل کے لیے بلا رہا ہے, وہ دھوکے کے لیے بلا رہا ہے, اور ہم جانتے ہیں اس بات کو اور اس آدمی کو نہیں معلوم ہے, اگر ہم نہیں بتاتے ہیں یہ سوچ کے کہ اس کی غیبت ہوگی, تو ہم اس کے ساتھ خیر خواہی نہیں کر رہے ہیں. ہم برے کا تعاون کر رہے ہیں, اچھے کی حفاظت نہیں کر رہے ہیں. اور جب افراد بڑھ جائیں کہ ایک آدمی ایک طرف ہے اور بقیہ پوری امت اور ایک سماج ایک طرف ہے, اور اس ایک آدمی کے شر سے پورے سماج کو نقصان ہو سکتا ہے, تو مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ خاموش رہے. اس کو چاہیے کہ وہ ان لوگوں کو خبردار کر دیں تاکہ وہ اس کے شر سے محفوظ رہیں. اس لیے علماء نے ہر دور میں اہل بدعات اہل باطل سے لوگوں کو خبردار کیا, کیونکہ عوام میں یہ تمیز نہیں ہوتی ہے, عوام دھوکہ کھا جاتی ہے. اہل علم گہری سمجھ رکھنے والے, پرکھنے والے, دیکھنے والے, وہ جانتے ہیں کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے. اللہ کی طرف سے خصوصاً ان کے تقویٰ کی بنیاد پر ان کو جو بصیرت ملتی ہے, جو فراست ان کے پاس ہوتی ہے, اس بنیاد پر بھی وہ بہت جلدی جان لیتے ہیں کہ آدمی کیسا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تھا کہ اللہ کے بندوں میں بعض ایسے ہوتے ہیں, یعرفون الناس بالتوسم, وہ علامات سے لوگوں کو پہچان لیتے ہیں. شیخ الالبانی نے سیل جامع صغیر میں اس کو ذکر کیا ہے. توسم کہتے ہیں علامت کو, انسان کی چال ڈھال, اس کا مزاج, اور اس کی بہت ساری چیزوں کو دیکھ کے اس کے بارے میں سمجھ لیتے ہیں کہ اچھا ہے کہ برا ہے. یہ صلاحیت اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیتا ہے, خاص طور سے اہل تقویٰ کو. تعرفہم بسیماہم, اللہ نے بھی کہا ہے. تو بعض ایسی علامات ہوتی ہیں جن سے اہل بدعت کو پہچانا جاتا ہے. تو اہل علم نے ان کے بارے میں لوگوں کو متنبہ کیا, خصوصاً ایسے لوگوں کے بارے میں جن کی باتوں سے واقعی ثابت ہو گیا کہ اہل بدعت ہیں. تو اور آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ, بڑے بڑے علماء, ان کے بارے میں
उनकी गुमराही के आम होने से पहले बता देते हैं कि गलत जाएगा। ये गैबी खबर नहीं होती है, ये उनका तजर्बा और तारीख का मुताला होता है। वो जानते हैं कि गाड़ी अगर यहाँ से थोड़ी मुनहरिफ हुई तो पहुँचने वाली कहाँ पर है, ये अंदाज़ा होता है। लिहाजा उलमा से कभी कट के नहीं रहना चाहिए। अब्दुल्ला इब्ने अहमद रहिमुल्लाह फरमाते हैं, इमाम अहमद के बेटे, قلت لأبي ما تقول في أصحاب الحديث يأتون الشيخ لعله يكون مرجئا أو شيعيا। कहा कि वाली साहब आपका क्या कहना है ऐसे अस्हाबुल हदीस के बारे में जो एक ऐसे शेख के पास जाते हैं, लعله يكون مرجئا أو شيعيا, कि बहुत मुमकिन है वो शेख जिसके पास वो हदीस लेने या इल्म लेने के लिए जा रहे हैं वो मुर्जिया में से हो या शिया में से हो। मुर्जी जो ईमान में आमाल को नहीं मानते हैं, इकरार और तस्दीक ही को काफ़ी समझते हैं, आमाल को ईमान में शुमार नहीं करते हैं, और ये गलत है, ये बिदात है। सही बात यह है कि कौल, तस्दीक, कौल और अमल, ये सब का सब ईमान में दाखिल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल ईमान बिदउन व सबउन शुबा, और बुखारी मुस्लिम की मुत्तफ़ा रिवायत में है, अल ईमान बिदउन व सित्तून शुबा। आम तौर से उलमा ने इसको राजह करार दिया है। ईमान की 70 और उससे कुछ जायद शाखें हैं, या 60 और उससे कुछ जायद शाखें हैं। फअफ़ज़लुहा कौलु ला इलाहा इल्लल्लाह, इनमें सबसे आला शुबा ईमान का ला इलाहा इल्लल्लाह का कौल है, इकरार है, ज़ुबानी इकरार। वह अदनाहा इमातुल अदा अनि तरीक, और सबसे निचला शुबा उसका है रास्ते से तकलीफ़ देने वाली चीज़ को हटा देना। ये बदन का अमल है, हाथ से पाँव से आदमी हटाएगा। वल हया उशुबतु मिनल ईमान, और हया भी ईमान का एक शुबा है, हया कल्बी अमल है। तो कल्बी अमल, कौल और बदन का अमल, इन तीनों को ईमान के शोबों में से आपने शुमार किया है, जिससे मालूम हुआ था कि कल्ब, कौल और बदन, इन तमाम चीज़ों का, इन तीनों के आमाल ईमान में दाखिल हैं। ये जो जायद अल्फाज हैं मुस्लिम के हैं। फरमाते हैं लअल्लहु यकून मुर्जियन औ शीयियन, शी भी हो सकता है। शिया पहले ज़माने में उनको कहते थे जो हज़रत उस्मान रदी अल्लाह तआला पर हज़रत अली को तरजीह देते थे, बस इतना ही उनका, उनकी शियत होती थी। क्यों, क्या करते थे, कहते थे हज़रत अली हज़रत उस्मान से अफजल है। इसलिए बाज़ रुवात के बारे में आपको अस्माउर रिजाल की किताब में मिलेगा कि शी फ़ी ही तशयु कलील, लेकिन कान य तशया, इस तरह के अल्फाज आपको मिलेंगे। आप कहते देखो बुखारी में शिया की रिवायत आ गई, पिछले रवायत इब्न हजर ने इसकी वजाहत की है कि उस ज़माने में शियत यह थी कि एक इंसान बस बाकी सारी चीज़ें ठीक थी, लेकिन क्या करता था, हज़रत अली रदी अल्लाह तआला को तरजीह देता था इमाम हज़रत उस्मान रदी अल्लाह तआला पर। बस बिगड़ते बिगड़ते मामला यहाँ तक पहुँचा कि फिर सारे शेखैन पर भी, अबू बकर व उमर पर भी तरजीह, और उसके बाद उनकी शान में गुस्ताखियाँ, ये सारे रवाफिज़ हैं। तो कहा कि, और पहले चूंकि बहुत हसास थे मुसलमान, थोड़ी सी भी इस तरह की चीज़ बर्दाश्त नहीं की जाती थी। कहा कि यकून मुर्जियन औ शीयियन औ फीही शय मिन खिलाफ सुन्ना, या फिर उसमें कुछ ऐसी बातें हैं जो सुन्नत के खिलाफ हैं, मुर्जी है, शी है, या सुन्नत की मुखालफत में कुछ आमाल उसके हैं। अयम बगी अन अस्कुत फला उहद्दिर अनहु अम उहद्दिर अनहु, कहा कि मैं यानी चुप रहूं, उस शख्स के बारे में बताऊं नहीं कि ऐसा ऐसा है, उससे डराऊं या न डराऊं, खबरदार करूं कि नहीं, उहद्दिरु अनहु अम उहद्दिर अमला फला उहद्दिरु अनहु अम उहद्दिरु अनहु, मैं उसे खबरदार करूं कि नहीं करूं। काला इन कान यदउ इला बिदअतिन वह हुवा इमामुन फीहा व यदउ इलैहा, काला नाम तो हद्दिर अन्हु। इमाम अहमद इब्ने हम्बल ने फरमाया कि
कि अगर वो अपनी बिदात की तरफ दावत देता हो, तो अगर वो अपनी बिदात का इमाम है और उसकी तरफ लोगों को बुलाता है, तो हाँ उससे खबरदार कर दो। यानी अगर वो बिदात का दाई है और उसमें इमाम है, लोगों को वही उसी तरफ फेरता है, उसका दिफा करता है, उसको साबित करता है, उस पर बोलता है, लिखता है, अगर ऐसा है तो फिर यानी बिदात का इमाम है, बिदात गढ़ने वाला है। एक तो है आदमी मुबतला हो किसी बिदात में, इबादत करता है अकेले में, कोई ऐसी इबादत समझता है कि भाई फुला रात को इबादत करना चाहिए, या कोई और अमल ऐसा करता है जो बिदात है, उसका इनफिरादी अमल है वो। तो ऐसे आदमी का मामला बहुत हल्का है, अगरचे संगीन है इस एतबार से कि बिदात में मुबतला है, लेकिन अवामी और समाजी सतह पर उसका दरर दूसरों को नहीं पहुंच रहा है, उसकी अपनी ज़ात तक महदूद है, और बकिया मामलात में वो काबिल एतमाद है, दीनदार इंसान है, सच्चा है, अच्छा इंसान है, लेकिन चूंकि कुछ मामलात में गलती उससे हो गई, इसलिए बिदात में वाक़े हो गया। दूसरा वो जिसने खुद बिदात घड़ी, बिदात घड़ने वाले को तो मालूम होता कि मैंने घड़ी। ऐसा अगर आदमी है और दाई भी उसका है कि वो अपनी ज़ात तक भी महदूद नहीं रख रहा है, वो दूसरों को बुला रहा है उसकी तरफ, उसका इमाम है, सारे लोगों का मर्जा है उस बिदात के ताल्लुक से, तो कहा कि ऐसे आदमी के बारे में खबरदार कर दो, बता दो कि ये सही नहीं है। और ये काम बड़ा कड़वा है, इससे आदमी की फैन फॉलोइंग कम हो जाती है, और बहुत सारे गुमराह लोग इसी वजह से किसी पे तनकीद नहीं करते हैं। आप देखेंगे कि आदमी नहीं चाहता भाई क्यों मुझ पे कोई तनकीद करे, मैं किसी पे करूँगा लोगों के दिल टूट जाएंगे, इसलिए आदमी क्या करता है, अहले बिदायत पर कुछ बोलता नहीं है, इस वजह से कि हर तबका उसको मिल जाए, हर तबके की कुछ भेड़ें उसको मिल जाएं, सारे लोगों के लिए वो क्या हो जाए, हर दिल अजीज। ये जो मुसीबत है ये मुदाहनत है। दीन में इंसान, आप देखिए नबियों का हाल क्या था, सबको खुश रखना है तो रख सकते थे, इतने सलाहियतमंद होते हैं अंबिया, उनके पास काला या नूह कद जादल तना फ अक्सर था जिदालना, अंबिया के पास जुबान होती है बोलने की, सलाहियत उनके पास होती है, कौम पे गालिब आ जाते हैं बात करते हैं, तो मजीद ये कि उनका किरदार ऐसा होता है कि उन पे उंगली कोई उठा नहीं सकता है, हर एतबार से वो सलाहियतमंद होते हैं और आला दर्जे के होते हैं। लेकिन अंबिया अपनी कौमों को अपने खिलाफ कर लेते हैं, तनकीद करते हैं अहले बातिल पर, तनकीद करते हैं उनके बातिल पर, लोग नाराज़ हो जाते हैं, साथ छोड़ देते हैं, रिश्तेदार साथ छोड़ देते हैं, बॉयकॉट कर देते हैं, धमकियां देते हैं, मारते हैं, पीटते हैं, पत्थर फेंकते हैं, मिट्टी डालते हैं सर पे, जादूगर, काहिन, झूठा, न जाने क्या क्या उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाते हैं, तहकीर करते हैं, सताते हैं। क्यों ये बर्दाश्त करते हैं, क्यों? इसलिए कि हक के मामले में एक इंसान को मुदाहनत नहीं करना चाहिए, वो हक को बताए। फसदा बिमा तुमर, फसदा बिमा तुमर, जिस चीज़ का ए नबी आपको हुक्म दिया गया है उसको बिला किसी कमी और मिलावट के जू का तू पहुंचा दीजिए, अलल ऐलान, कुम फअंदिर, खड़े हो जाइए, डराइए लोगों को। वो कौम जिस रिवाज पर, रविश पर चल रही है, उसकी रियायत नहीं करते हैं कि इनको बोलेंगे तो बुरा लगेगा, इनके साथ हो जाएंगे, थोड़ा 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 करके इनको लाने की कोशिश करेंगे, नहीं, वो साफ बताते हैं सही नहीं है, अख़लाक से बताते हैं, नरमी से बताते हैं। फ़कूला लहु कौलन लय्यिनन लअल्लहु यतदक्कर अव यख्शा, नरमी के साथ बोलते हैं, लेकिन कौम की गलती पर तंबीह करते हैं, ये चीज़ बड़ी सख्त साबित होती उनके लिए, मुसीबत बन जाती उनके लिए। तो अहले हक हमेशा से नबवी रास्ते पर चलते रहे हैं कि अपने ज़माने में जो इन्हराफात आए और जो मुनहरिफीन उनके सामने थे, उन्होंने बताया कि ये सही नहीं है, इसकी वजह से उनको बहुत सारी कीमत उसकी देनी पड़ी, परेशानियाँ उठानी पड़ी। लेकिन हक की वजाहत के लिए परेशानी अगर आदमी ना उठाए तो ऐसा आदमी अहले हक में से नहीं हो सकता है। तो
वतवासो बिल हक़ी वतवासो बिस सब्री। आप देखिए दोनों में तलाज़ुम है, एक दूसरे को हक़ की वसीयत करते हैं, एक दूसरे को सब्र। हक़ का मामला सब्र से जुड़ा हुआ है, चाहे हक़ पर दवाम हो या अहले बातिल की तकलीफ़ों पर सब्र हो, जब आदमी हक़ बोलेगा सब्र करना पड़ेगा। तो बहरहाल ये चीज़ अहले हक़ की शान है कि हर ज़माने में लोगों की खैरख्वाही करते हुए वो अहले बातिल का बुतलान और उनकी गुमराहियों को वाज़े करते हैं। एक है तहदीर, एक है हजर, छोड़ देना, मुतनब्बे करना, छोड़ देना। अहले बिदात को छोड़ दिया जाए, उनसे इल्म न लिया जाए, उनकी मजालिस में शरीक न हुआ जाए, उनके यूट्यूब लेक्चर्स सुनना या फॉरवर्ड करना तर्क किया जाए, उनकी किताबें न पढ़ी जाएं, न किसी को दी जाएं, उनकी तरफ रहनुमाई न की जाए, तो उसको छोड़ देना, ये भी दीन है, ये भी दीन है। हिजरत कई तरह से होती है, हिजरत मकाम की होती है, हिजरत अफराद की होती है, हिजरत आमाल की होती है, हिजरत चीज़ों की होती है। शराब छोड़ देना या इसी तरह से झूठ छोड़ देना, इसी तरह से फुसाक को छोड़ देना, अहले बातिल को छोड़ देना, ऐसे इलाके को छोड़ देना जिसमें दीन पर आदमी चलना उसके लिए शायर का कायम रखना मुमकिन ना हो, तो ये छोड़ना जो है ये दीन है। इसीलिए अहले बातिल को भी छोड़ा जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में बतला दिया कि अच्छी सोहबत और बुरी सोहबत का क्या मामला है। अच्छी सोहबत की मिसाल ऐसी जैसे एक आदमी इत्र वाले के पास बैठ रहा है, या तो वो इत्र दे देगा और अगर ना भी दे तो जब तक बैठेगा उसकी इत्र से फ़ायदा होगा, या तो खैर की चीज़ सिखा देगा और ना भी सीख पाए तो उसकी सोहबत की वजह से खैर उसको हासिल होगी, वो लज्जत हासिल होगी जो अहले हक़ की सोहबत में मिलती है, अदब और आखिरत की फ़िक्र वगैरह सारी चीज़ें उसको मिलेंगी। और अगर अहले बातिल की सोहबत में बैठेगा वैसा है जैसे भट्टी वाला है, आग वाला। जन्नत की खूबियों में से तीब है और जहन्नम के मामलात में से आग है, तो आग वाला भट्टी वाला है, या तो तुम्हारे कपड़े जला देगा और अगर ये ना हो तो कम से कम उसके धुएं से तुमको तकलीफ़ होगी, या तो तुमको कोई ज़रर पहुंचा देगा, या तो उसकी बदअखलाकी, उसकी बुराई, बदजुबानी की वजह से तुमको कोफ्त होती रहेगी, तकलीफ़ होती रहेगी। तो अहले हक़ की सोहबत इख्तियार करने की तरगीब है इसमें, और अहले बातिल की सोहबत से बचने की तरगीब है इस हदीस में। शेख उबैद अल जाबरी हाफिज़हुल्लाह कहते हैं, वल असलु हजरुल मुबतदिअ, हादा हुवल असल। दीन में असल ये है कि बिदाती से दूर रहेंगे, उसको छोड़ देंगे, छोड़ देंगे इस एतबार से कि उसकी सोहबत और उससे अख्ज़ छोड़ देंगे, उसको नसीहत नहीं छोड़ेंगे, उसकी इसलाह की कोशिश नहीं छोड़ेंगे, इसलिए कि मुसलमान खुसूसन अहले इल्म इसके मुकल्लफ़ हैं। वल असलु हजरुल मुबतदिअ, हादा हुवल असल, हजरुहु व जजरुहु इन काना मुज़हिरन बिदअतहु, मुज़हिरन बिदअतिही दाइयन इलैहा। अगर वो अपनी बिदात को खुल्लम खुल्ला करता है, उस पर अमल करता है, मज़ीद ये कि उसकी दावत दूसरों को देता है, तो फिर उसको छोड़ दिया जाएगा और उसके बारे में सख्ती से बोला जाएगा, उससे या दूसरों से उसके बारे में जजर का रास्ता, डांट का रास्ता अपनाया जाएगा, लोगों को सख्ती से उससे मना किया जाएगा, और उसके साथ में भी सख्ती का मामला किया जाएगा अगर बताने के बाद भी वो अपनी बिदात पर कायम रहे। इत्हाफुल उकूल बिशर्ह सलातिल उसूल में ये बात उन्होंने कही है। बाज़ लोगों ने इस दौर में एक बात कही, वो ये कि किसी की बुराई अगर बयान कर रहे हैं, किसी में कोई गुमराही है, अगर उस पर तंबीह कर रहे हैं, लोगों के सामने उस पर बोल रहे हैं, उसमें अच्छाइयाँ भी तो हैं। आप लोग उसकी बुराइयाँ बयान करते हैं लेकिन अच्छाई बयान नहीं करते। तो किसी भी आदमी की बुराई अगर आप बयान करते हो तो उसी के साथ साथ उसकी अच्छाइयाँ भी बयान करना चाहिए। ये जो उसूल है ये गलत है,
इसको बिदातुल मुवाजना कहते हैं। बिदातुल मुवाजना मुजरद किसी की अच्छाई का तज़किरा नहीं है। इसको ज़रूरी समझना कि जब भी किसी पर तनकीद की जाए, जब भी किसी की गुमराही को वाज़े किया जाए तो उसकी भलाइयाँ भी बताई जाए। ये कंपलसरी है, ये ज़रूरी है, ऐसा ज़रूरी समझना ये बिदात है। कोई बता दे तो बिदात नहीं होता है, लेकिन अगर इसको ज़रूरी समझे, ये शर्त लगाएं कि तुम उसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं तो उसके पहले उसके बारे में भलाई भी बयान करो, तो इस तरह से अगर कोई आदमी दोनों ज़रूरी समझता है तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा नहीं, बल्कि अल्लाह का भी तरीक़ा नहीं। या बनी इसराइल, आप देखिए पूरी उनकी खुराफात अल्लाह ने ज़िक्र की है, हर हर जगह उनकी खूबी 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 बताई अल्लाह ने, नहीं, कितनी कौमों की बुराइयां बयान की अल्लाह ताला ने, कौम नूह से लेके यहूद तक, ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने तक, बल्कि मुशरिकीन आप देखिए, मुशरिकीन की आप देखेंगे कुरान में उनकी बुराइयां हैं। ये ज़रूरी नहीं कि जहां अल्लाह ताला ने उनकी बुराई बयान की हो उनकी खूबियाँ भी बयान की हो, हाँ इनमें ये भी है बड़े सखी हैं और लोगों का ख्याल रखते हैं, रिश्तेदारों के साथ नाते जोड़ते हैं, और भी बहुत सारी भलाइयाँ अरबों में थी, लेकिन आपको नहीं मिलेगा कि जहाँ अल्लाह ताला ने मुशरिकीन पर तनकीद की है मुशरिकीन की खूबियों को भी बयान किया है, इसलिए कि मकसूद वहाँ पर उनके पूरे हाल को बयान करना नहीं है, उनसे डराना है और उन पर तनकीद करना है, उनको डांटना है, उनकी बुराई से उनको रोकना है, लोगों को उन बुराइयों से मुतनब्बह करना है। तो ये बात भी यानी इस दौर में रायज हुई कि, और ये अहले बिदात ही की तरफ से आई, इख्वानियों की तरफ से भी आई, कि अगर किसी के अंदर बुराई है तो उसकी भलाई भी तो बयान करना चाहिए, तो जब भी किसी की बुराई बयान की जाए भलाई भी बयान की जाए ताकि उसके बारे में पूरी बात वाज़े हो, दोनों पहलू सामने रहें, मुआजना कर सके आदमी की भलाइयाँ ज़्यादा आएँ कि बुराई, और कहा कि देखो अल्लाह के यहाँ भी तो पैमाना क्या है, एक इंसान की नेकियाँ अगर ज़्यादा हैं और गुनाह कम है तो अच्छा आदमी है वो। तो इसी तरह से तुमको भी चाहिए कि तुम अगर उसकी किसी बुराई पर तनकीद कर रहे हो तो उसके साथ साथ उसकी भलाई भी बयान करो, मीज़ान तुम्हारे पास होना चाहिए, जैसे क़यामत के दिन होगा, एक पलड़ा नेकियों का एक गुनाहों का, दोनों बताओ। ये कायदा कुरान सुन्नत में कहीं नहीं है और सलफ़ ने कभी इस कायदे को इस्तेमाल नहीं किया, ये कायदा लोगों का खुद साख्ता है। ये ज़रूरी नहीं कि किसी पर तनकीद की जाए, जैसे आप देखें एक बच्चे को सिगरेट पी रहा है, आप उसको बुलाएं, कहें तो नमाज़ पढ़ता है, तो ये करता है, तो वो कर, पूरी खूबियाँ उसकी गिनाएं और कहे तू सिगरेट पीता है, क्या उसमें तंबीह रहेगी? किसी गुमराह इंसान से कोई बच्चा है वो गलत काम करता है, आप अपने बच्चे को डरा रहे हैं, उसके साथ मत रहो बिगड़ा हुआ है, उससे पहले आप कहें वो माँ बाप की मानता है, वो नमाज़ पढ़ता है, फलां चीज़ करता है, पूरी भलाइयाँ और सिगरेट पीता है, लिहाजा उसके साथ मत रहो, तो आपका बच्चा की इतनी सारी खूबियाँ उसमें, एक गलती भी तो क्या हुआ, मैं रहूँगा उसके साथ, मुझको नहीं मालूम था उसमें इतनी खूबियाँ हैं, तो आपका मकसद फौत हो जाता है। क्योंकि किसी में 10 अच्छाइयाँ हों, एक मोहलिक बीमारी उसके अंदर हो, तो वो एक बीमारी दूसरों को गुमराह करके उसको उनको हलाक कर सकती है, उसकी बाकी भलाइयाँ उसको नहीं बचा सकती हैं। अल्लाह के यहाँ वो बच जाए वो मामला अल्लाह का और उसका है, हमको उससे बचना है। लिहाजा किसी के बारे में तनकीद करते वक्त ये ज़रूरी नहीं है कि उसकी खूबियाँ बयान की जाएँ, अगर कोई ज़रूरी समझता है तो इस बिदात को बिदातुल मुआजना कहते हैं, बिदा ऑफ कंपैरिजन, ये सही नहीं है। उलमा ने इससे रोका है, शेख अलबानी वगैरह ने तफसील से इस पर गुफ्तगू की है, आगे उनका कॉल भी हम देखेंगे इंशाल्लाह। इस बारे में एक हदीस देख लें, आयशा रदी अल्लाह तआला फरमाती हैं, अन रजुलन इस्तअज़न अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ इजाज़त लेकर, फलम्मा रआहु, जब आपने उसको देखा, काला बिस अखुल अशीरा व बिस इब्नुल व बिस
ابن العشیرہ، یہ اپنے خاندان کا اپنے رشتہ داروں میں کتنا ہی برا آدمی ہے، کیسا برا آدمی اپنے خاندان کا، کیسا برا آدمی اپنی فیملی کا، پورے فیملی میں پورے خاندان میں برا آدمی ہے. فلما جلس تطلق النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی وجہہ وانبسط الیہ، جب وہ آپ کے پاس آیا، چونکہ مہمان ہے آپ کا، تو آپ کے پاس آیا بیٹھا، تو آپ نے بااخلاق طریقے سے اور انبساط کے ساتھ اس سے بات کی ہے، اکرام کے ساتھ، یعنی کھلے، یعنی چہرے سے کشادہ پیشانی سے آپ نے اس سے بات کی ہے. فلما انطلق الرجل قالت له عائشہ یا رسول اللہ حین رأیت الرجل قلت له کذا وکذا ثم تطلقت فی وجہہ وانبسطت الیہ. عائشہ نے جب وہ چلا گیا، اللہ کے رسول، وہ آدمی جب آیا تو آپ نے کہا خاندان کا بڑا برا آدمی ہے، پھر جب آپ کے پاس آ کے بیٹھا، آپ سے بات چیت کی، تو آپ نے بالکل ہی یعنی مہذب طریقے سے اخلاق کے ساتھ آپ نے اس سے بات کی، خندہ پیشانی سے، خندہ یعنی کشادہ روئی سے آپ نے اس سے بات کی، اچھے سے بات کی اس سے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا عائشہ متى عهدتني فحاشا، کہا اے عائشہ تم نے کب دیکھا مجھ کو کہ لوگوں سے میں فحش باتیں کرتا ہوں، بد اخلاقی سے بات کرتا ہوں، میں کسی سے کرتا ہوں، کسی سے نہیں کرتا، اچھا آدمی آئے تو بھی میں اچھے سے بات کروں گا، برا آئے تو بھی میں اخلاق سے پیش آؤں گا. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ، اس کے برا ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بھی برے ہو جائیں، وہ مہمان ہیں ہمارے پاس آیا ہے، تو چاہے وہ اچھا برا ہو اس کا اکرام کرنا چاہیے. تو کہا تم نے کب دیکھا مجھ کو کہ میں فحاشی سے بات کرتا ہوں، فحش بات کرتا ہوں، فحش صرف یعنی بے حیائی کی بات نہیں ہوتی ہے، سخت اور روڈ جس کو ہم کہتے ہیں اس کو بھی فحش کہتے ہیں، جو بدتمیزی سے بات کرے. ان شر الناس عند اللہ منزلۃ یوم القیامۃ من ترکہ الناس اتقاء شرہ، لوگوں میں سب سے بدترین آدمی، مرتبے میں سب سے گرا ہوا آدمی قیامت کے دن وہ ہوگا کہ جسے لوگوں نے اس کے شر کی وجہ سے چھوڑ دیا، اس سے شر سے بچنے کے لیے لوگ اس سے دور ہو گئے، اتنا برا ہے کہ کوئی قریب ہی نہیں آتا اس کے پاس، ایک دم کانٹے دار، قریب جاؤ تو دامن پھٹ جائے، اس کے قریب جائیں گے بدتمیزی سے بات کرے گا، بے عزتی کرے گا، اس کا بس چلے تو مار پیٹ بھی کرے گا، ایسا آدمی جو بالکل کیکٹس کی طرح ہو جائے کہ کوئی اس کے قریب ہی نہ جائے. تو انہیں کب دیکھا مجھ کو ایسا، اور قیامت کے دن ایسا آدمی بدترین ہوگا جس کو اس کے لوگ بد اخلاقی کی وجہ سے، اس کی سخت مزاجی کی وجہ سے، اس کی کردار کے خراب ہونے کی وجہ سے اس سے دور ہو جائے. تو اس حدیث کو امام البخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. اس حدیث میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس استدلال کیا ہے، آپ نے اس شخص کی اس میں کتنی بھلائیاں ہوں گی، گھر والوں کو سنبھالتا ہے، کھلاتا پلاتا، محنت مزدوری کرتا اور بہت کچھ کرتا ہوگا وہ، کوئی آدمی 100% غلط تو نہیں ہوتا ہے، اس میں خوبیاں کچھ نہ کچھ تو ہوتی، کچھ نہ ہو تو خوبصورت ہوگا، مالدار ہوگا، صحت مند ہوگا، کچھ نہ کچھ تو بھلائی اس میں ہوگی، قابل تعریف کوئی تو چیز اس میں ہوگی، اخلاقی، خلقی، خلقی یا خلقی. لیکن آپ نے صرف کیا کہا، یہ اپنے خاندان کا بدترین آدمی ہے، آپ نے اس کے ساتھ کوئی خوبی اس کی بیان کی نہیں. اس سے علماء نے کہا دیکھو یہ کوئی قاعدہ نہیں کہ کسی کی برائی اگر آپ کریں تو اس کے ساتھ بھلائی بھی بیان کریں، اگر یہ قاعدہ ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے اس میں اتنی اچھا ہے لیکن اس میں ایک خرابی ہے، اس سے پورا دم نکل جاتا ہے، تنقید کا، ڈرانے کا دم نکل جاتا ہے، اس سے وہ معاملہ الٹا ہو جاتا ہے، وہ معاملہ پھیکا ہو جاتا ہے خبردار کرنے کا. تو لہٰذا یہ روایت بتاتی ہے کہ یہ کوئی قاعدہ نہیں ہے کہ کسی پر تنقید کی جائے تو اس کی خوبیوں کا بھی تذکرہ کیا جائے، بلکہ یہ معاملہ اس سے الٹا ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ اور ایک مثال دیکھیں شیطان کے بارے میں، جب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، 3 دنوں تک وہ آتا رہا اور چوری کرنے کی کوشش کی، اور پھر آیت الکرسی کی یعنی فضیلت بتا کے وہ چلا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کیا حکم لگایا؟ آپ نے کہا صدقہ کا وہ کذوب، یہ نہیں بتا کہ بہت عبادت کرتا تھا اور ایسا تھا اور فلاں تھا، بہت ساری باتیں جو اس کے بارے میں مروی ہیں یا جو باتیں اس میں کچھ نہ کچھ بھلائی کی ہو، نہیں، آپ نے کہا صدقہ کا، اس نے سچ کہا،
लेकिन वो क्या है, वह हुआ कदूब, वो झूठा है, यानी उसका एतमाद ख़त्म कर दिया। सिर्फ उस एक बात की तस्दीक आपने की, लेकिन आपने क्या किया, वो झूठा है। उसके साथ उसमें कुछ अच्छाइयाँ हैं लेकिन झूठा है, ऐसा नहीं आपने कहा, बल्कि वो झूठा है। तो अहले बिदात, अहले बातिल, अहले शर का शर बयान किया जाएगा, उनमें खूबियाँ होंगी, उनके बताने की ज़रूरत नहीं। क्यों? इसलिए कि आप लोगों को उनसे बचाना चाहते हैं, उनकी तरफ भेजना नहीं चाहते हैं। खूबियाँ बताने से मुमकिन है किसी के दिल में आए, मसलन आपने कहा कि उसके अंदर बस ये ख़राबी है कि वो बिदाती है, लेकिन वो सखी है और वो बाअख्लाक है, लोगों की मदद करता है। अब एक आदमी ये खूबियाँ सुनेगा, कहेगा मैं उसकी बिदअत से महफूज रहूँगा, लेकिन मैं उसे मदद लूँगा। हो सकता है उसके पास जाए, उसकी खूबियों से उसके नज़दीक बिदअत उतनी बड़ी चीज़ ना हो। कभी कभी आदमी तनकीद करता है तो तनकीद हल्की होती है और खूबियाँ किसी के दिल में समा जाती हैं। तो आपको खूबियाँ बयान नहीं करना है किसी पर तनकीद करते वक्त में, ये ज़रूरी नहीं। बयान कर दें हराम भी नहीं, लेकिन ऐसे बयान करें जिससे उसके दिल में उसकी तरफ रग़बत आए, फिर ये जायज़ नहीं है। आप देखें फातिमा बिनत कैस रदी अल्लाह तआला के मामले में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिश्ता आया तो पूछा उनके बारे में क्या कहना है, उनके बारे में क्या कहना है। तो काला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने क्या फरमाया, अम्मा मुआवियतु फरजुलुन तरिब ला माल लहु व अम्मा अबू जहमिन फरजुलुन दर्राबुल लिन्निसा वलाकिन उसामत इब्न ज़ैद। इमाम मुस्लिम ने इसको किताब तलाक में रिवायत किया है। अब ये तीनों अच्छे लोग हैं, लेकिन पूछने वाले की खैरख्वाही ये है कि उसको वो एस्पेक्ट बताया जाए जो उसके लिए इम्पॉर्टेंट है। क्या कहा? अब उनसे जब निकाह का पैगाम इन सब की तरफ से है या इन सब का ऑप्शन है, तो कहा जहाँ तक कि मुआविया का मामला है, फ़रजुलुन तरिब, ये बहुत ही यानी कम माल इंसान है, ला माल लहू, उसके पास माल ही नहीं, कंगाल आदमी है, हमारी ज़ुबान में अगर कहें तो बिल्कुल ही मुफलिस आदमी है दुनिया एतबार से। अम्मा मुआवियतु फरजुलुन तरिबुन ला माल लहू, उनके पास कोई माल नहीं, तो जाहिर बात है कि बीवी देखेगी हमारी जिम्मेदारी उठाने की ताकत है कि नहीं। व अम्मा अबू जहमिन फरजुलुन दर्राबुल लिनिसा, और जहाँ तक कि अबू जहम का मामला है, बीवी की पिटाई करने वाला आदमी, दर्राबुल लिनिसा, एक रिवायत में कि डंडा अपने कंधे से नीचे नहीं लाता है, हमेशा डंडा हाथ में है। तो आपने बताया कहा वलाकिन उसामत इब्न ज़ैद, लेकिन तुम्हारे लिए बेहतर यह है कि तुम उसामा इब्न ज़ैद से निकाह करो। तो आपने इन दोनों से, क्या इनमें कोई खूबी नहीं थी? दोनों में खूबियां हैं, सहाबियत से बढ़ के और क्या खूबी होगी? पहली खूबी है, और उसके अलावा नमाज पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, तिलावत करते हैं, जिक्र करते हैं, दीन के लिए जो कुर्बानी देना है देते हैं, जंगों में जाते हैं, बहादुरी उनके अंदर है, सब है, सारी लिस्ट उनकी खूबियों की गिना के फिर अखीर में, लेकिन वो बीवियों की पिटाई करता है। आपने ऐसा नहीं किया, वो मकाम उसका मुतहम्मिल नहीं है, उस मकाम पर वो बताना है जिससे इसको मुतनब्बे करना ज़रूरी है, कि कल को ऐसा ना हो कि आपने सारी खूबियाँ बताई वही नहीं बताया जो बताना चाहिए था। तो वहाँ उसकी खैरख्वाही है कि जो वो पसंद नहीं करता है उसको बताया जाए ताकि उससे वो बचे। तो आपने यहाँ भी उनकी एक बात बताई जो कि एक कमी है, चाहे वो माल के एतबार से हो या गुस्से के एतबार से हो, इंसान है, गुस्सा किसी का ज़्यादा होता है किसी का कम होता है। तो आपने बता दिया वहाँ पे, उनकी बाकी खूबियाँ बताई नहीं। तो ये कहना कि खूबियाँ भी बताना ज़रूरी अहले बिदात की, ये गलत है, ये कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, और इसका कायदा बनाना खुद एक बिदात है। इस कायदे का नुकसान ये है कि इसकी रूह से नऊज़ बिल्ला अल्लाह की किताब और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस इसकी तराजू में फेल हो जाती हैं, समझ रहे हैं आप? यानी कोई कहे कि ये ज़रूरी है, अगर ये ज़रूरी है, इतना ज़रूरी है और ये इंसाफ है, आदमी कैसे पेश करता है? भाई इंसाफ तो यही है कि उसमें अगर कोई ख़राबी है तो उसकी खूबी भी बयान की जाए। वही नाइंसाफ़ी है कि उसकी सारी खूबियों को आप नज़रअंदाज कर दें, उसका ऐब बयान करें।
अब अगर ऐसा हम कायदा ले लें और इसको इंसाफ समझें और इसके बरखिलाफ़ को नाइंसाफ़ी समझें, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो बुराइयां बयान की कौमों की, आप इसको भी नाइंसाफ़ी करार देंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मकामात पर अहले बिदात से खवारिज के बारे में या और दूसरे लोगों के बारे में जो बुराइयां आपने बयान की, आप कहेंगे ये भी नाइंसाफ़ी है। तो इसकी जद में खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आते हैं, लिहाजा ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है, इसको समझना चाहिए। न सिर्फ इसका नुकसान आवाम को है बल्कि इससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पर भी हर्फ आता है। लेकिन अगर कोई आदमी बवक्ते ज़रूरत किसी बिदाती की कोई भलाई बता दे, ये हराम नहीं है, उसके अंदर कोई खूबी हो सकती है। कायदा उसको बनाना गलत है, लेकिन बयान करना हराम नहीं है, बशर्ते कि उससे उसकी तरफ लोग मानूस ना हो। शेख बिन बाज रहिमुल्लाह फरमाते हैं, अल मारूफ फी कलाम अहले इल्म नक़दुल मसावी लितहज़ीरी व बयानिल अख़्ता। अहले इल्म के कलाम में मारूफ बात, मारूफ तरीक़ा यही है कि लोगों के जो अयूब हैं, उनकी जो गुमराहियां हैं, उन पर तनकीद की जाए, ताकि लोगों को उनसे ख़बरदार कर दें और उनकी ख़ता लोगों पर वाज़ेह हो जाए। अल्लती अख़्ता फ़ीहा लितहज़ीर मिन्हा, जिसमें उन लोगों ने जो लोग ख़ता में वाक़े हुए हैं उसको वाज़ेह कर दिया जाए, ताकि लोग उस ख़ता से या उन गुमराह लोगों से बचें। अम अत्तय्यिब मारूफ मकबूल अत्तय्यिब लाकिन अल मकसूद अत्तहज़ीर मिन अख़्ताइहिम, लेकिन उनमें जो खूबियां हैं वो मकबूल हैं। किसी आदमी में कोई अच्छाई है और बुराई है, तो बुराई की वजह से अच्छाई रद्द नहीं होती है। और मकसूद लेकिन ये है, ये नहीं मकसूद कि उसकी खूबियाँ बयान की जाएँ, लाकिन अल मकसूद अत्तहज़ीर मिन अख़्ताइहिम, लेकिन यहाँ जब उनके बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं अहले बिदात या अहले ख़ता के बारे में, तो यहाँ मकसूद ये है कि उनकी ख़ता से लोगों को ख़बरदार किया जाए। अल जहमिया अल मुतज़िला अल राफिदा वमा अशबह ज़ालिक, मुख्तलिफ़ फ़िरक़े हैं, जैसे जहमिया हैं, जहमिया कौन, अल्लाह की सिफात का इनकार करने वाले हैं। मुतज़िला कौन हैं, अल्लाह की रुईयत का इनकार करने वाले, अक्ल को दीन में मुस्तकिल हुज्जत बनाने वाले और गुनाहगार को इस्लाम ईमान और कुफ्र के बीच में मंजिलतुम बैन मंजिलतैन। एक आदमी कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करें, न वो मोमिन है न काफिर है, बीच में लटकता रहेगा वो, न वो मोमिन है न काफिर है, मंजिलतुम बैन मंजिलतैन, दो मकामात के दरमियान है, न मोमिन न काफिर है। इस तरह के कई और अकायद उनके हैं। तो मुतज़िला अर्राफिदा जानते हैं, सहाबा की तकफीर करने वाले, उनको गुमराह करार देने वाले, उन पर लानतें करने वाले हैं, व मा अशबा दालिक, और इस तरह के दूसरे फ़िरक़े हैं। फ़इदा दअत अलहाजतु इला बयान मा इंदहुम मिन हक़्क़िन युबय्यन, अगर कोई ज़रूरत पेश आ जाए कि उनके पास अगर कोई खैर कोई हक बात थी उसको बयान किया जाए, अगर ज़रूरत पेश आए तो बयान की जा सकती है। व इदा सअल साइल मा इंदहुम मिन अलहक़, अगर पूछने वाला पूछे कि उनके पास कोई हक बात भी थी कि नहीं, माज़ा वाफ़क़ू फ़ीही अहलुस्सुन्नह, अहले सुन्नत के अकायद और उनके मनहज में जो चीज़ें हैं उनसे उनमें क्या मुआफ़क़त है, यानी खवारिज पूरी गलत थे या कुछ सही भी था उनके पास। तो अगर ऐसा कोई पूछता है और ज़रूरत पेश आती है, तो वलमसूल यालमु ज़ालिका युबय्यिन, अगर जिसे पूछा गया है वो इस बात को जानता है तो बयान कर सकता है। लाकिन अल मकसूद अल अअज़म वल मुहिम बयान मा इंदहुम मिन अल बातिल, कहते लेकिन बड़ा मकसद इसमें यह है, वजाहत नहीं कि उनके पास ये खैर था ये शर था, असल मकसद ये है कि उनके पास जो गुमराही है उनका जो बातिल है उससे लोगों को ख़बरदार किया जाए। लियहदुरहु अस्साइल वलिअल्ला यमील इलैह, ताकि वो साइल ख़बरदार हो जाएं और उनकी तरफ मायल ना हो, उनकी तरफ मायल ना हो। तो अगर कोई पूछता है कि क्या खवारिज गुनाह से बचने वाले लोग थे, कहा कि हाँ गुनाह से बचने वाले लोग थे, उनके नज़दीक कबीरा का मुर्तकिब काफिर हो जाता था। क्या वो लोग सच बोलने वाले लोग थे, कहा
क्या वो लोग कुरान बहुत पढ़ने वाले लोग थे? कोई पूछे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया यकराउन अल कुरान, लेकिन साथ ही क्या कहा, ला युजावज़ु हनाजिरहुम। कुरान पढ़ते, बहुत कुरान पढ़ते थे, ज़बरदस्त लोग थे। आपने ऐसा नहीं कहा, ऐसे अंदाज में उनका तذکرہ नहीं किया कि उनकी वो खूबियाँ लोगों को उनकी तरफ मायल करें। क्या कहा, यकराउन अल कुरान ला युजावज़ु हनाजिरहुम। कुरान खूब पढ़ेंगे लेकिन उनके हलक से आगे नहीं जाएगा कुरान, हलक से आगे नहीं जाएगा दिल की तरफ, क्योंकि किरत उनके पास होगी तजवीद वाली लेकिन फहम उनका जयीद नहीं होगा। किरत जयीद होगी, फहम जयीद नहीं होगा, और हलक से आगे नहीं जाएगा उनका पढ़ना कबूलियत के एतबार से, बस यहीं रहेगा, इससे ज़रा भी ऊपर नहीं जाएगा कबूलियत के एतबार से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगरचे उनका कुरान पढ़ना जिक्र किया, उनका इबादत गुजार होना जिक्र किया, लेकिन ऐसे अंदाज में बताया कि खुद उनका मरदूद होना साबित हो, नहीं कि लोगों में उनकी रग़बत पैदा हो। तो कहा कि वली अल्ला यमील इलैहिम, मकसूद ये है कि सुनने वाला उनके बारे में आपकी गुफ्तगू सुन के उनकी तरफ मायल ना हो, बचाना ज़रूरी है। मनहज अहले सुन्नत वल जमा फी नक़द रिजाल वल कुतुब व तवाइफ, इसमें ये सफ़ा नंबर 7 पर मौजूद है। शेख अल-अल्बानी ने एक और बात इसमें इजाफी कही, ये इसलिए कह रहा हूँ कि इस दौर में इसकी ज़रूरत बहुत पेश आई है, यूट्यूब की वजह से, फेसबुक की वजह से। जैसे पौधे उगाते हैं तो बोलने वाले भी इस तरह से पैदा हो गए हैं। तो आज आदमी क्या करे, अब बाज़ औक़ात उलमा उनके बारे में कुछ बोलते हैं तो आदमी फ़ौरन कहता है कि आप हसद करते हैं उनसे, आप उन पर तनकीद करते, आपकी नहीं सुनते लोग, इसलिए आप उनसे रोक रहे ताकि आपकी सुने। कौन पसंद करता है कि लोग नाराज़ हों? कोई पसंद करता है इसको? हर आदमी चाहता है कि लोग उससे खुश रहें, हर तबके के लोग खुश रहें, लेकिन ये एक जिम्मेदारी है कि जो लोगों को मुनहरिफ बनाता है, इनहराफ के रास्ते पर ले जाता है, उससे दीन की हिफाजत और लोगों की हिफाजत के लिए लोगों को खबरदार किया जाए। ये बहुत कड़वा घूंट है जो अहले इल्म को पीना पड़ता है। खुशी खुशी थोड़ी ना करते, बहुत मज़ा आता है इसके अंदर। क्यों? इसलिए कि हर आदमी के चाहने वाले होते हैं और वो लोग नाराज़ होते हैं, वो नुकसान भी पहुंचाते हैं। तनकीद कोई आसान काम नहीं है, तनकीद गुस्सा उतारने का नाम नहीं है। तनकीद यह है कि दलायल के साथ किसी की तरदीद की जाए, लोगों को खबरदार किया जाए, उसके उयूब बताए जाए। तो ये कभी भी आसान काम नहीं रहा है, और समाज में ख़ास तौर से तनकीद इंसान को नुकसान की तरफ ले जाती है, दरर की तरफ ले जाती है। मुहद्दिसीन इसको भुगत चुके हैं, लेकिन अहले इल्म इसको छोड़ नहीं सकते हैं, इसको छोड़ नहीं सकते हैं, चाहे लोग माने न माने, चाहे लोग गालियां दें, चाहे लोग बुरा कहें, चाहे लोग ताना दें, चाहे लोग नियतों पर हमले करने लग जाएं, इस काम को छोड़ नहीं सकते हैं। चाहे फैन फॉलोइंग कम हो जाए, चाहे लाइक डिसलाइक्स हो जाए, चाहे अनसब्सक्राइब कर लें लोग, चैनल को अनसब्सक्राइब करो, नहीं ये आदमी अच्छा नहीं है, ये इस पे तनकीद करता है, उस पे करता है, उस पे करता है, चलेगा। लेकिन एक आदमी भी बच जाए, ये क्या है, ये कामयाबी है कि भाई लोग दूर हो गए, ठीक है। लोगों के दूर होने के डर से हक बोलना छोड़ दें तो ये तो काम नहीं हुआ, ये मकसूद फौत हो गया है, असल हक की हिफाजत। इसीलिए आप देखेंगे कि हक की, याद रखें, हक की हिफाजत हक की इशाअत पर मुकद्दम है। दीन की हिफाजत दीन की इशाअत पर मुकद्दम है। पहले दीन को महफूज रखना है, फिर उसको पहुंचाना है, क्योंकि अगर महफूज नहीं रखा दीन को और अल्लम गल्लम 50 चीज़ें दीन में शामिल हो गई, अब आप नस्लों तक उसको पहुंचाते रहिए, सब लोग गलत दीन पर चलेंगे। दीन में बेदीन को शामिल नहीं होने देना है। इसलिए अहले बातिल जो दीन में चीज़ें लाते रहते हैं, उनको रद्द करके दीन को अपनी असल शक्ल में बाकी रखना अहले इल्म की पहली जिम्मेदारी है। यहमिलु हादल इल्म मिन कुल्ली खलफिन उदूलुहु यन्फून अन्हु तहरीफ अल गालीन व इंतिहाल अल मुब्तिलीन व तअवील अल जाहिलीन, कि दीन को
बाद वाले तबके में से काबिल एतमाद लोग अपने से पहलों से लेंगे, जो गुलू करने वालों की तहरीफात की तरदीद करेंगे, झूठे दावे करने वालों के उन दावों को रद्द करेंगे और जाहिलों की तावीलात की तरदीद करेंगे। गुलू करने वाले जो अकायद में कुछ भी गुलू करके नए नए अकायद इस्लाम में दाखिल कर लें, उनको रद्द करेंगे। इसी तरह से झूठे दावे करने वाले, नबुवत का दावा करने वाले, इमामत का दावा करने वाले, महदीयत का दावा करने वाले या अल्लामियत का दावा करने वाले, जो भी आप उसको कहें, शेखुल कुल बिल्कुल, आज लोग आप शेखुल इस्लाम, आप कितने लोगों ने आज कहना शुरू कर दिया अपने आप को, बिदात और शिरकियात कर में मुबतला लोगों ने भी इस तरह के अलकाब ले लिए हैं। इंतहाल अलमुबतलीन, बातिल में पड़े रहने वाले उनके दावों को रद्द करेंगे। वह तावील अलजाहिलीन, और जाहिलों की जो तावीलात होती हैं, इल्म तो है नहीं, समझा नहीं, समझाने बैठ गए और लोगों के सामने ऐसा समझाया जो सही नहीं था, तो ऐसी तशरीहात जो मतन के खिलाफ हों, जो अल्लाह जिससे राजी नहीं, रसूल की मुराद वो नहीं है, वो जो चाहे अपने दिल से समझाएंगे। मुफस्सिर कुरान बन के बैठ गए, तफसीर बिर राय कर रहे हैं, मुजर्रद राय की बुनियाद पर कुरान और सुन्नत से इस्तिंबात करने बैठ गए, लेकिन कोई लियाकत नहीं है, अहलियत नहीं है, लेकिन करके बता दिया। वह तअवील अलजाहिलीन, आम तौर से मुहद्दिसीन ने इस रिवायत से इस्तदलाल किया, और ये लोग हैं जो अहले हक हैं, जो अहले बातिल की, अहले तअवील की और अहले गुलू की तरदीद करते रहेंगे। ये काम बहुत अहम है, ये छोड़ के नहीं चल सकता है, ये काम छोड़ के नहीं चल सकता, इसको छोड़ा नहीं जा सकता है। तो शेख अल-अल्बानी कहते हैं, अन अकूल अन्नक़दु इम्मा अन यकूना फ़ी तर्जमती शख्सी अल-मुंतक़द तर्जमा तारीखिया। कहते हैं देखिए कि किसी पर तनकीद अगर कर रहे हैं, उसके बारे में बता रहे हैं कुछ, तो एक तो ये हो सकता है कि उसका तर्जमा तारीखिया हो, पूरी बायोग्राफी जिसको आप कहते हैं, फ़लाँ इलाके में पैदा हुआ, फ़लाँ उस्ताद थे, फ़लाँ शागिर्द हैं, और यहाँ से यहाँ सफ़र करके फ़लाँ साहब गए और उन्होंने ये किताबें लिखी हैं, ये किया ये किया, तो ऐसा किसी का तर्जमा तारीखिया अगर है कि उसकी पूरी ज़िंदगी, उसकी पूरी कारनामे, उसकी खुराफात, जो भी जिक्र करना है, पूरा उसके बारे में पूरा बायोडेटा उसका, जिसको आप कहते हैं पूरा तर्जमा उसका है, पूरी बायोग्राफी उसकी है, तो कहते हैं फहुना लाबुद्दा मिन ज़िक्री मा यहसुन व मा यकबह। ये मकाम है जहाँ पर उसकी खूबियाँ और उयूब दोनों ज़िक्र कर सकते हैं, क्योंकि जब एक आदमी की पूरी डिटेल आप दे रहे हैं, मकसूद वहाँ पर क्या है, मकसूद उसकी पूरी ज़िंदगी बताना है, तो आप उसकी भलाइयाँ छोड़ छोड़ के जिक्र करें तो उसकी सारी बातें बताई जाएंगी, इसने बहुत ज़खीम किताब लिखी है फ़लाँ मसले के ऊपर, तफसीर उसकी लिखी हुई है, फ़लाँ चीज़ें, उसका तर्जमा तारीखिया है ये, इसलिए असमा रिजाल की किताबों में, तारीख़ की किताबों में आपको मिलेगा इसने ये चीज़ की है, सीर आलम नुबला आप देखेंगे तो आपको आम तौर से दिखाई देगा। और कहते हैं बिमा यतअल्लक़ु बिल मुतरजिम मुतरजमी मिन खैरिही व मिन शर्रिही, जिसका ताल्लुक आदमी जिसके बारे में बोला जा रहा है, लिखा गया है, उसकी खैर शर दोनों उसमें जिक्र की जाएगी। अम्मा इदा कान अल मक़सूद बि तर्जमति रजुली व तहज़ीरुल मुस्लिमीन, लेकिन अगर उस आदमी का तज़किरा करने में, उसका बयान तर्जमा उसका जिक्र करने में, यानी उसकी पर्सनालिटी के बारे में, उसकी शख्सियत के बारे में बताने में असल मकसूद उसकी ज़ात नहीं है बल्कि लोगों को उससे ख़बरदार करना है, वह बिखासती आमतहिम अल्लदीन ला इल्म इंदहुम बिअहवाल रिजाली व मनाक़िब रिजाली व मसालिब रिजाल, अगर मकसूद यह है कि लोगों को ख़बरदार किया जाए, ख़ास तौर से आम लोगों को ख़बरदार करना है, जिनको मालूम नहीं होता है कि ये आदमी कैसा है, इसकी क्या खूबियाँ हैं, इसकी क्या अयूब हैं, इसके अंदर क्या कमियाँ हैं, बल कद यकूनु लहु सुमातुन हसना व जयीदा व मकबूला इंद अल-आम्मा, बल्कि बाज़ औक़ात वह आदमी फेमस होता है लोगों में, मशहूर आदमी है और उसके चाहने वाले भी हैं, उसके फ़ैन भी हैं, उसके फॉलोअर्स भी हैं, ऐसी सूरत में उसके बारे में बोलना जबकि वो गुमराह है, तो कहते बल कद
कहते हैं वलाकिन हुव यंतवी अला अकीदतिन सय्यतिन औ अला खुलुकिन सय्य, लेकिन इस सारी शोहरत के बावजूद, उस सारी शोहरत के बावजूद वो अपना बातिल अकीदा छुपाए हुए है, उसके कोई बदअखलाकी को छुपाए हुए है, तो ऐसी सूरत में कहते हैं हा उला इलामा ला यारिफून शई अमिन ज़ालिका अन हाद रजुल, और लोग इस आदमी के बारे में नहीं जान रहे हैं कि खिदमत खल्क के नाम पे बहुत कुछ कर रहा है और लोगों में शोहरत मिल गई, लेकिन खिदमत खल्क के साथ वो लोगों के अकायद बिगाड़ रहा है, उन्हें बातिल अकायद में डाल रहा है, उन्हें बिदात में मुबतला कर रहा है। तो उसकी शोहरत तो है खिदमत खल्क वाली, लेकिन लोगों को गुमराही की तरफ ले जा रहा है। उसके हलके में जो लोग शामिल हो जाते हैं वो लोग यानी हलूली और वहदतुल वजूदी हो जाते हैं, इस तरह के बहुत सारे यानी खुराफात में मुबतला होते हैं। तो कहते हैं कि हीन अदाका ला ताती हादिहिल बिदअ अल्लती सुमियत अल्योम बिलमुवाज़ना, कहते उस वक्त में ये बिदात इसको लाना नहीं यहाँ पे, जिसको आज कल लोग जो हैं बिदात मुवाज़ना कहते हैं, उसमें वाक़ नहीं होना चाहिए। ذَلِكَ لِأَنَّ الْمَقْصُودَ حِينَ ذَاكَ النَّصِيحَةَ, कहते उस वक्त में मकसूद यह है कि आदमी उन आम लोगों की खैरख्वाही करे। وَلَيْسَ هُوَ تَرْجَمَةُ الْوَافِيَةَ الْكَامِلَةَ, ये उसकी बायोग्राफी नहीं लिख रहा है तू कि फ़लां शख्स ने ये काम किया खिदमत खल्क की और उसने इतने लोगों को दवाई दी, इतने लोगों को खिलाया, इतने गरीबों को घर बना के दिए, और एक बिदात भी थी उसकी, तो वहाँ उसका आप तर्जमा बयान नहीं कर रहे हैं। लोगों को खबरदार करने के लिए आप उसका वो ऐप बयान करेंगे कि इसने ये गलत बात लिखी है, उसने ये गलत बात कही है, ज़रूरी नहीं कि आप सारी बातें उसकी खूबियाँ भी बयान करें। तो ये फ़र्क याद रखें, किसी की बायोग्राफी आप लिखते हैं, उसके बारे में पूरी तफासील आप बयान करते हैं, तो वहाँ खूबियाँ बयान की जा सकती हैं, लेकिन अगर लोगों से उसको लोगों को उससे डराना है, बचाना है, तो आप उसकी खूबियाँ बयान करने की बजाय उस पर तनकीद करके लोगों को उससे दूर करेंगे, क्योंकि दूर करना मकसूद है, तारीफ़ करना और करीब करता है उससे। तो ये फ़र्क याद रखें जो शेख अल-अल्बानी ने बात कही है। उनका एक ऑडियो कैसेट है मन हामला रायत अल-जर्ह व तअदील फिल असर अल-हाज़िर, इसमें उन्होंने ये बात कही है। कभी ऐसा हो सकता है कि किसी इलाके में आदमी जाए, यहाँ से सफ़र करके अपने गांव में गया, अब सऊदी में तो ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह तौहीद सुन्नत, अब गांव में गया वहाँ कोई बाबा हैं और सारे लोग बाबा के मानने वाले हैं, अब यह जाके रहा गांव में, अब ये क्या करे, बाबा के बारे में खबरदार करे लोगों को या नहीं। शेख उबैद अल-जाबरी हफ़िज़ुल्लाह कहते हैं वनक़ल शेख अल-इस्लाम इब्न तैमिया था वग़ैरहु हादा अनि हजर अल-मुबतदिअ इदा कान दाइयन इला बिदअतिही मुकर्ररन लहा इला इदा तरत्तब अला हजरिही मफसदतुन अकबर मिन अल-मसलहा बिहजरिही फ़इन्नहु ला युहजर। कहते इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने और भी दूसरे उलमा ने इस बात को ज़िक्र किया है, बिदाती का हजर करना, उसका तर्क करना, बॉयकॉट जिसको आप कह सकते हैं, उसको छोड़ देना, इस बारे में कहा कि असल तो यही है, जब एक आदमी बिदात का दाई हो उसको छोड़ दिया जाए, उससे अपने आप को काट दिया जाए, लोगों को भी उससे बचाया जाए, लेकिन अगर इस काम में इससे भी बड़ा शर पैदा हो सकता है तो फिर तवक्कुफ करना चाहिए। जाके इसने बोला ओ बाबा सही नहीं है, अगले दिन पूरे घर को घेर लिया, खूब बाहर निकाल के पिटाई की, हड्डी पसली तोड़ दी और घर भी जला दिया और गांव से निकाल दिया। तो ऐसे में अब वो आदमी गांव में रहता कुछ दिन, धीरे धीरे एक से दो, दो से तीन लोग उससे भी अकीदतमंद हो जाते, उससे भी जुड़ते, और एक वक्त आता इसके पास ताकत अगर बनती, इसके दिफा वाले होते और एंटी बाबा भी उसके पास जमा कुछ हो जाते, फिर उसके बाद वो कुछ बोलता तब तो ठीक था, बग़ैर क़ुव्वत के अगर वो पहले ही मरहले में अकेला आदमी खड़ा होकर बोल दे तो मकसूद तो शर का बातिल का इजाला है, उसको हटाना है, खैर ही को हटा दिया गया है। तो कहते हैं ये भी क्या है, इन्हें
कभी कभी इंतजार करना पड़ता है। वैसी जैसे हमने हदीस देखी थी मस्जिद में आके जिस आदमी ने पेशाब किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवक्कुफ़ किया कुछ वक्त तक, दायमी तवक्कुफ़ नहीं था वो, सही वक्त तक इंतज़ार करना और फिर मुनासिब वक्त देख कर बोलना, ये भी एक हिकमत है जिसको याद रखना ज़रूरी, वरना आदमी डंडा लेके हक का जाएगा और उसी से उसकी पिटाई होगी। तो ऐसा भी ना हो, कई लोगों का ऐसा हुआ, एक यानी गांव के बारे में हमने सुना, अब शायद जितना जानते हम लोग सही खबर है, इंडिया से कोई साहब किसी गांव में कर्नाटक में गए और रब्बानी साहब के कैसेट्स बहुत चलते थे उस ज़माने में, तो अब किसी शादी में पहुंच गए, अब इन्होंने भी उसको सुना नहीं था, तो सोचा चलो माहौल है गाने बजाने बंद करो, वो बंद करके क्या करो दीन का कैसेट लगाओ, अल्लाह अल्लाह माशाल्लाह अच्छा रहेगा। अब लगा दिया किसी ने उसको, पहले तो लोगों को समझ में नहीं आया क्या चल रहा है, फिर फौरन समझ में आया कि ये बुजुर्गान दीन और बाबा और इनके इनके खिलाफ है, दरगाहों के खिलाफ है। तो उसको पूछा किसने दिया है कैसेट, उसने बताया इसने खूब धुलाई की। तो अब ऐसा आदमी देखिए, उसने कहा मैं भी नहीं सुना था, मुझको नहीं मालूम था क्या था इसमें। तो इस तरह से अगर हो जाए तो आदमी यानी दावत, ठीक है दावत के लिए मशक्क़त तकलीफ़ वरर होगा, इसका ये मतलब नहीं कि आप देखिए आप दावत दे रहे हैं और मुसीबत आप पर आई, ये एक अलग चीज़ है, आप मुसीबत में छलांग लगाएं ये अच्छी बात नहीं है, कि आप दावत दें ज़बरदस्ती मुसीबत मोल लें ये आपके लिए सही नहीं है, ये मुनासिब नहीं है। खुदो हिद्दराकुम, अल्लाह ने क्या फरमाया, एहतियात इख्तियार करो, अपना बचाव इख्तियार करो। हिजरत के सफ़र में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या किए, गार में आप हैं, अहले बातिल बाहर खड़े हैं, गार के दहाने तक आ गए, अब आपने वहाँ लोगों के सामने निकल के नहीं कहा कि मैं नहीं डरता तुमसे, नहीं आप नहीं डरते थे, लेकिन आपने उम्मत को सबक दिया कि अपनी हिफाजत का इंतज़ाम करना चाहिए, अगरचे अल्लाह पर तवक्कुल है लेकिन ज़ाहिरी असबाब भी इख्तियार करना चाहिए। अब वक्त सिद्दीक रज़ी अल्लाह ने कहा अल्लाह के रसूल अगर वो छुप के थोड़ा सा देख लिए ना हम दिखाई देंगे, कहा उसको चुप, तो चुप क्या है ये मत बोल, आवाज़ सुनेंगे वो लोग, तो ये जो खामोश रहने का हुक्म आपने दिया ये एहतियात है, तो उस वक्त नहीं बोलना है, उस वक्त नहीं बोलना है। तो आदमी को कब बोलना है ये भी मालूम होना चाहिए, और हिकमत यही है कि वदउ शै फी मौदे ही, चीज़ को उसकी मुनासिब जगह पर रखना, इसको हिकमत कहते हैं, बोलने के वक्त बोलना, छुपने चुप रहने के वक्त चुप रहना। तो एक आदमी, अब जाहिर बात है हर आदमी इतना हकीम तो होता नहीं है, तो जो हकीम नहीं है वह हकीम के ताबे हो, हकीम डॉक्टर हकीम नहीं, जो हिकमत वाला दीन की गहरी समझ जिसके पास होती है तो अहले इल्म के ताबे रहे, वो बता दें तुम दावत दो, खुल के दावत दो, कोई कहते नहीं अभी मत चुप रहो ज़्यादा मत, लोगों को जमा करो, किताब सुन्नत की दावत दो, लोगों को दीन के बारे में बताओ, मोटी मोटी बातें बताओ, फिर जाके एक वक्त आएगा कि तुम्हारी बात मानने वाले होंगे, हो सकता है उस वक्त में तुम अगर अलानिया भी कहो तो लोग तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि तुम्हारे पास भी कुव्वत है, कुव्वत का होना ज़रूरी, क्योंकि आप देखिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमने देखी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू के दौर में दावत कैसे दी, खुफिया तौर पर दी, खुफिया तौर पर दी। तो ये भी एक चीज़ याद रखने की है, तो ये बात याद रखें। शेख उबैद अल जाबरी हफ़िज़हुल्लाह कहते हैं लो दखल तबलदतम मिन अल बुल्दानी शेखुहा कदरी औ जबरी औ सूफी, तुम किसी इलाके में जाओ और वहाँ पे एक शेख बैठा हुआ है पहले से आपके आने से पहले, और वो कदरी है, जबरी अकीदा रखता है तकदीर का इनकार करने वाला, या मुजबिरा में से है, मजबूर मानता है इंसान को, इख्तियार ही नहीं उसके पास, या सूफी है, सूफी के चांसेस ज़्यादा हैं, या सूफी है। फ़अग़लबत लहुल क़ौल ववक़अत फ़ीही वशन्नअत अलैह, उसके बारे में सख्त सख्त बात बोल दी, गुमराह भटका हुआ 73 में का है 72वां है, ये कुछ भी बोल दिया उसके बारे में, बन के बैठा हुआ है शेख, कुछ आता जाता कुछ नहीं, सिर्फ फातह पढ़ता है तो वो भी गलत पढ़ता है, बहुत बोल दिया उसके बारे में, फातह देना भी नहीं आता है उससे अच्छे तो हम दे सकते हैं फातह, जो जी में आया बोल दिया, और वक़अत फ़ीही वशन्नअत अलैह, उसकी उसकी शख्सियत में तूने बातें की, उसके उसको शनि घटिया बताया तूने। पहल ततमक्कनु मिन दावा, क्या तुम दावत दे पाओगे वहाँ पे, तुमसे हो पाएगी दावत वहाँ पे, अबदन नहीं, कभी नहीं।
وإن سلمت حياتك لن تتمكن من الدعوة، زیادہ زیادہ تیری جان بچ جائیں تب تو ٹھیک ہے، دعوت تو نہیں دے پائے گا وہاں پہ، زیادہ زیادہ تو محفوظ رہ سکتا ہے، اگر تو زندہ رہا تو دعوت دے پائے گا. اذن فلیفقہ طلاب العلم والدعات هذا الجانب، لہذا دعات اور طلاب علم کو اس معاملے کو اچھی طرح سمجھنا ضروری ہے. یہ نہیں کہ کہیں بھی جا کے ایک دم علل اعلان آدمی اہل باطل کے بارے میں بولنے لگے، موقع دیکھنا چاہیے، حالات دیکھنے چاہیے، اس کے حساب سے بات کرنی چاہیے. اتحاف العقول بشرح الثلاثۃ الاصول میں یہ بات ہونے کی، یہ تفصیل سے بتانے کا مقصود یہ ہے کہ چیز جتنی ضروری ہے اتنی احتیاط کی بھی ہے، یہ نہیں کہ آپ جا کے بگل بجا دیں جنگ کا کسی بھی علاقے میں، یہ نہیں کرنا چاہیے. اس کے لیے بصیرت چاہیے، اس کے لیے موقع چاہیے، اس کے لیے صلاحیت چاہیے، اس کے لیے زبان کی استعداد چاہیے، اس کے لیے لوگ آپ کے ساتھ چاہیے، یہ ضروری ہے، جس کی رعایت کرنا بھی آدمی کو چاہیے. مسئلہ نمبر 25، اب اس کے بالعکس جانب ہم دیکھتے ہیں. ایک طرف تو یہ ہے کہ اہل باطل کے تعلق سے آپ کو واضح کرنا ضروری ہے کہ کون اہل باطل ہے. وقت ہو گیا شاید مسئلہ نمبر 25، وقت ہے نا، اذان کے لیے وقت ہے، اس کے بعد تو ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں رک جائیں ہم لوگ اور وضو وغیرہ کرنا ہے تو فارغ ہو جائیں گے انشاءاللہ. اقول هذا استغفر الله لي ولكم. جزاکم اللہ خیر جزا. بس ایک منٹ آپ لوگ ذرا بیٹھ جائیں مشائخ اور ہمارے سارے سامعین. یہ جو دورہ چل رہا ہے لیسا من منہج سلف، سلف کے منہج میں سے نہیں ہے، تو دو باتیں یہاں بتانا چاہتا ہوں جس کا ہم سب ارتکاب کرتے ہیں اور وہ منہج سلف میں سے نہیں ہے. پہلی بات یہ کہ ہمارے بہت سارے ساتھی آتے ہیں اور تحیت المسجد پڑھے بغیر بیٹھ جاتے ہیں، یہ بھی سلف کا منہج نہیں رہا ہے. جب آپ مسجد کے اندر آئیں تحیت المسجد پڑھ کر کے بیٹھیں، ہے کہ نہیں ہے؟ اذا دخل احدکم المسجد فلا یجلس حتی یرکع رکعتین، جب تم میں سے کوئی مسجد میں آئے تو دو رکعت پڑھے بغیر نہ بیٹھے. یہ حکم مردوں کے لیے بھی ہے، خواتین کے لیے بھی ہے. جو خواتین آئیں مسجد کے اندر تو دو رکعت تحیت المسجد پڑھے بغیر نہ بیٹھیں. دوسرا جو منہج سلف میں سے نہیں ہے وہ یہ ہے کہ جب درس ہو، دینی درس ہو، تو ہم جو سوتے ہیں یہ بھی منہج سلف میں سے نہیں ہے. ہمارے بہت سارے ساتھی لوگ جسم سے حاضر ہیں لیکن ان کا دماغ یہاں پر نہیں ہے، وہ سوئے رہتے مستی سے سوتے ہیں اور کچھ نہیں سمجھ پاتے کہ شیخ کیا فرما رہے ہیں. تو یہ بھی میرے بھائیوں منہج سلف میں سے نہیں ہے. سلف صالحین جب دین کی باتیں ہوتی تھیں تو کان لگا کر کے سنا کرتے تھے، مسجد میں سوتے نہیں تھے درس کے اندر. تو جو ہمارے متعاونین ہیں یا ہم ہیں، سب لوگ ہیں، یہ ہمارے لیے بھی سب کے لیے نصیحت ہے کہ جب درس ہو تو کان کھول کر کے انسان کو سننا چاہیے، سونا نہیں چاہیے. سونے کے لیے آپ نہیں آئے ہیں، سونے کے لیے آپ کا بستر ہے، وہاں پر آپ سوئیں، مسجد ہے اور درس سننے کے لیے آتے ہیں. لہذا ان چیزوں کا انسان کو اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنے کی توفیق دے. ہمیں جزاکم اللہ خیر. مغرب کی نماز کے فوری بعد سنت کے بعد انشاءاللہ درس کی شروعات ہو جائے گی. جزاکم اللہ خیر.